फीट एंड क्लॉज। ऑल बर्ड्स हैव 2 फीट। सभी बर्ड्स के पास 2 फीट होते हैं। ईच फुट जनरली हैज़ 4 टोज दैट बियर claws. Birds use their feet and claws to walk, hop around, protect themselves from enemies, catch and hold food. Okay, so each birds के पास क्या होते हैं, 2 फीट होते हैं एंड ईच फुट में 4 टोज होते हैं, ठीक, एंड ईच टू बियर क्लॉ, ठीक। तो birds use their feet and claws to walk. बर्ड्स इन फिट का क्या यूज़ करती हैं? बर्ड्स इन फिट एंड क्लॉज का यूज़ वॉक करने में करती हैं। होप अराउंड मीन्स अपने चारों फुदकने के लिए, एंड प्रोटेक्ट देम सेल्फ फ्रॉम इनमीज, अपने इनमीज से अपने आप को बचाने के लिए, एंड कैच एंड होल्ड फूड, और अपने फूड को कैच एंड होल्ड यानी पकड़ने के लिए यूज करती हैं, ठीक है। पर्चिंग बर्ड। Some birds have toes that help them hold the branch of tree very firmly to rest or even sleep at night without falling. Some birds के पास क्या होता है, कैपेसिटी होती है कि वो किसी भी ब्रांच को बहुत फॉर्मली पकड़ लें, ठीक है, और वो इतनी फॉर्मली उस ब्रांच को पकड़ते हैं कि वो उस पर रेस्ट भी कर लेते हैं, इवन वो रात में उस पर बिना गिरे सो भी लेते हैं। ओके, तो दिस एक्ट इज कॉल्ड पर्चिंग एंड दीज बर्ड्स आर कॉल्ड पर्चिंग बर्ड्स, और इनका यही जो वर्क है कहलाता है पर्चिंग, ठीक है। तो ऐसे बर्ड्स को हम पर्चिंग बर्ड कहते हैं, ठीक है। जो बर्ड्स पर्चिंग करती हैं उन बर्ड्स को हम पर्चिंग बर्ड्स कहते हैं, ठीक है। पर्चिंग बर्ड्स लाइक क्रोज, स्पैरो, पिजन हैव 3 टोज इन फ्रंट एंड 1 बिहाइंड, ठीक है। तो पर्चिंग बर्ड कौन सी हैं? क्रो, स्पैरो एंड पिजन्स, ठीक है। ये क्या करती हैं? ये ब्रांचेस को बहुत फॉर्मली पकड़ लेती हैं ताकि वो उस पर रेस्ट कर सकें या फिर इवन नाइट में स्लीप भी कर सकें, ठीक है। तो ऐसे बर्ड्स को हम पर्चिंग बर्ड्स कह रहे हैं। तो ये कौन कौन सी बर्ड हैं? क्रो हैं, स्पैरो हैं, पिजन है, ओके। जिनकी फ्रंट में क्या होता है? 3 टोज होते हैं, देख रहे हैं आप, 1 2 3 टोज, फ्रंट में 3 एंड बिहाइंड में 1 टो होता है, ओके। These toes curl around the branch to hold it firmly, और ये क्या होता है? ये टोज क्या होते हैं? कर्ल हो जाते हैं, ठीक है, और ब्रांच को अच्छे से फॉर्मली, और ये जो आपका बिहाइंड वाला है वो भी इसको ऐसे कवर कर लेता है, ठीक है। इससे क्या होते हैं कि ये ब्रांच को अच्छे से फॉर्मली कैच कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका प्रेइंग बर्ड्स और बर्ड्स ऑफ प्रे, ऐसे बर्ड्स जो शिकार करते हैं, ठीक। बर्ड्स लाइक ईगल, हॉक्स, वल्चर, आउल आर फ्लैश ईटर, ठीक है। ईगल्स, हॉक्स, वल्चर्स एंड आउल्स क्या है? फ्लैश ईटर है, ठीक है। ये क्या खाते हैं? मांस खाते हैं। दीज आर कॉल्ड प्रेइंग बर्ड्स, और ये क्या कहलाते हैं? प्रेइंग बर्ड्स कहलाते हैं। प्रेइंग मतलब शिकारी बर्ड्स, ठीक है, क्योंकि ये अपना जो है फूड हंट करके या प्रे करके पाते हैं, ठीक है। These birds have very strong and sharp claws and for catching and tearing the flesh of small animals. इनके पास क्या होते हैं? वेरी स्ट्रॉन्ग एंड शार्प क्लॉज होते हैं, किस लिए? फॉर कैचिंग एंड टीयरिंग फ्लैश ऑफ स्मॉल एनिमल्स लाइक फ्रॉग्स,
एंड रेट्स, रैबिट्स, स्नैक्स एक्सेट्रा। मीन्स इनके पास जो क्लॉज होते हैं वो वेरी शार्प होते हैं और स्ट्रॉन्ग होते हैं। देख रहे हो आप इनकी क्लॉज को, दीज आर वेरी शार्प एंड स्ट्रॉन्ग, क्योंकि इनको क्या करना होता है, स्मॉल एनिमल्स का प्रे करना होता है, और प्रे करने के बाद उनके जो फ्लेश होता है उसको टीयर करना होता है, ठीक है। इसलिए ये वेरी शार्प होते हैं। देयर स्ट्रॉन्ग एंड शार्प क्लॉज आर कॉल्ड टेलॉन्स, ठीक है। इनके जो क्लॉज होते हैं उनको क्या कहा जाता है, टेलॉन्स बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, क्लाइंबिंग बर्ड्स। बर्ड्स लाइक पैरट्स and woodpeckers have two toes pointing upward and two toes pointing downwards. They use their toes to climb up and hold the branches of trees. They are called climbing birds, ठीक है। आप देख रहे हो जो पैरट्स एंड वुडपेकर्स होते हैं उनके पास टू टोज पॉइंटिंग अपवर्ड, मतलब दो टोज होते हैं, यानी टू टोज क्या आते हैं, अपवर्ड्स, यानी आगे की ओर निकले रहते हैं, देख रहे हो आप। एंड टू टोज पॉइंटिंग डाउनवर्ड्स, और दो क्या होते हैं, नीचे की ओर दिखते हैं, ठीक है। दो आगे की ओर, दो नीचे की ओर, ओके। दे यूज़ देयर टोज टू क्लाइम अप, और इनका यूज़ क्या करते हैं, ऊपर चढ़ने के लिए करते हैं, यानी ब्रांचेस के ऊपर चढ़ने के लिए, ठीक है। दे आर कॉल्ड क्लाइंबिंग बर्ड्स, सो दे आर कॉल्ड, इसीलिए ये क्या कहलाते हैं, दीज आर कॉल्ड क्लाइंबिंग बर्ड्स, ओके। नेक्स्ट, स्क्रैचिंग बर्ड्स, ठीक, ऐसे बर्ड्स जो स्क्रैच करते हो, यानी जो अर्थ को स्क्रैच करके अपने फूड को पाते हो, ठीक है। ये कौन से हैं, बर्ड्स लाइक हेंस, पीकॉक्स एंड क्वेल्स यूज देयर फीट to dig the ground and in search of buried seeds and insects. ऐसे बर्ड्स जो ग्राउंड को डिग करते हैं, किस लिए, इन सर्च ऑफ बरीड सीड्स एंड इंसेक्ट, जो दबे हुए सीड्स हैं और इंसेक्ट्स हैं, उनके लिए वो जो ग्राउंड होता है उसको डिग करते हैं, ठीक है। They have 3 toes in front and 1 at back with sharp claws. Means इनके पास 3 toes क्या होते हैं, फ्रंट में आगे होते हैं, देख रहे हो आप यहाँ पे, 3 फ्रंट में है, एंड 1 जो है कहाँ पे, एट बैक साइड पे, ओके, विथ शार्प क्लॉज, और इनकी क्लॉज क्या होते हैं, वेरी शार्प। नेक्स्ट, swimming birds. Water birds like ducks, geese and swans have webbed feet. इनके फीट कैसे होते हैं, वेब्ड होते हैं, जालीदार, ठीक है, ये देखिए वेब्ड होते हैं। टू स्विम इन वाटर दे हैव 3 फ्रंट टोज एंड 1 बैक टो। इनके 3 जो टोज होते हैं वो आगे की तरफ होते हैं, यानी फ्रंट में होते हैं, ठीक, एंड 1 टू क्या होता है, बैक साइड में होता है, ठीक है। द 3 toes एट फ्रंट आर ज्वाइंड बाई स्किन गिविंग वेब लाइक अपीयरेंस, और ये जो 3 toes होते हैं आगे वाले, यानी फ्रंट वाले, वो एक स्किन से क्या होते हैं, जुड़े होते हैं, ज्वाइन होते हैं, और कैसा अपीयरेंस देते हैं, वेब लाइक, ठीक है। द वेब्ड फीट हेल्प देम पैडल एंड पुश वाटर वाइल स्विमिंग, और ये वेब्ड फीट क्या हेल्प करते हैं, इनको पैडल एंड पुश वाटर वाइल स्लीपिंग, और जब ये स्विम कर रहे होते हैं उस समय ये जो वेब्ड फीट होते हैं ये पैडल की तरह वर्क करते हैं ताकि ये वाटर को पुश कर सकें, ठीक है। नेक्स्ट आपका है
wading birds. Birds that can walk over shallow water are called wading birds. ऐसे बर्ड्स जो सैलो वाटर में, ठीक है, जहाँ पे पानी कम होता है यानी मडी एरिया होता है, वहाँ पे ये बर्ड्स होते हैं, ठीक है। तो इन बर्ड्स को हम वेडिंग बर्ड्स कहते हैं, ठीक। क्रेन, हेरॉन, पैडी बर्ड्स आर वेडिंग बर्ड्स, ठीक है। कौन कौन से हैं? क्रेन, हेरॉन, पैडी बर्ड्स आर वेडिंग बर्ड्स, ये वेडिंग बर्ड्स होते हैं। दे हैव थिन एंड लॉन्ग लेग्स विथ वाइड स्प्रेडिंग टोज, और इनके जो लेग्स होते हैं वो क्या होते हैं? लॉन्ग होते हैं, ठीक है, लॉन्ग, एंड इनके लेग्स थिन होते हैं, लॉन्ग होते हैं, और इनके जो टोज होते हैं वो वाइड स्प्रेड होते हैं, मीन्स बहुत इनके बीच जो गैप होता है बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। वाइड स्प्रेडिंग टोज होते हैं, काफ़ी लंबे तक फैले रहते हैं, ठीक। नेक्स्ट, रनिंग बर्ड्स। रनिंग बर्ड्स, ostrich is a running bird. It cannot fly. It has long and strong legs for running. It is the only bird which has two toes in each foot. ओके, ऑस्ट्रिच कैसा है? रनिंग बर्ड है, ओके, सिर्फ ये दौड़ता है, ये फ्लाई नहीं कर सकता, ठीक है। इट हैज़ लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग लेग्स, और इसके पास लॉन्ग और स्ट्रॉन्ग लेग्स होते हैं फॉर रनिंग, दौड़ने के लिए। इट इज़ द ओनली बर्ड विच हैज़ टू टोज इन ईच फुट, और ये एक ऐसा इकलौता बर्ड है जिसके फुट में टू टोज होते हैं, ओनली टू टोज फाउंड इन ईच फुट, दैट इज ऑस्ट्रिच। ये ऐसा पक्षी है जिसके पाँव में या लेग्स में टू टोज पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा टॉपिक है नेस्ट्स। नेस्ट, लाइक अस बर्ड्स नीड अ होम टू लिव इन, द होम ऑफ बर्ड इज कॉल्ड नेस्ट। तो हम लोग बर्ड्स के होम को क्या कहते हैं? नेस्ट कहते हैं। बर्ड्स बिल्ड नेस्ट एट सेफ प्लेसेस। बर्ड्स क्या कहते हैं? सेफ प्लेसेस पे अपने नेस्ट बनाती हैं, ठीक है। किस लिए बनाती हैं? टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ फ्रॉम हार्श वेदर, मतलब ख़राब मौसम में अपने आप को बचाने के लिए। ले एग्स एंड सिट ओवर देम टिल द बेबी बर्ड्स कम आउट, और एग्स को ले करने के लिए और उस पर बैठने के लिए जब तक कि एग्स से बेबी बाहर नहीं आ जाता, ओके। प्रोटेक्ट देयर एग्स एंड नेस्लिंग्स फ्रॉम इनमीज एंड हार्श वेदर, और अपने एग्स को बचाने के लिए और अपने बेबीज़ को एनिमी से बचाने के लिए और हार्श वेदर को बचाने के लिए ये नेस्ट को बनाती हैं, ठीक है। न्यू बॉर्न बर्ड्स डू नॉट हैव फीदर्स एंड आर वीक। न्यू बॉर्न बेबी क्या होते हैं? उनके पास फीदर्स नहीं होता और वो क्या होते हैं? वीक भी होते हैं, मीन्स कमज़ोर भी होते हैं। देयर आइज़ आर क्लोज्ड, और उनकी आंखें बंद होती हैं। द पेरेंट बर्ड प्रोटेक्ट एंड फीड द नेस्लिंग्स, और जो पेरेंट बर्ड्स होती हैं, ठीक है, वो उनको प्रोटेक्ट करती है, सुरक्षा देती है और उनको फीड भी कराती है। किसको? अपने नेस्लिंग्स यानी बच्चों को, ठीक। जो बेबीज़ होते हैं बर्ड्स की, उनको हम नेस्लिंग्स कहते हैं, ठीक है। दे लीव द नेस्ट आफ्टर द नेस्लिंग्स ग्रो अप टू फीड एंड फ्लाई ऑन देयर ओन, और जो बेबीज़ होती हैं और उनके पेरेंट क्या करते हैं? उस नेस्ट को छोड़ देते हैं जब वो बड़े हो जाते हैं और अपने आप से
खा सकते हैं और उड़ सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। डिफरेंट बर्ड्स मेक डिफरेंट टाइप ऑफ नेस्ट। ओके, स्पैरो। फर्स्ट हमारा क्या है, स्पैरो। स्पैरो कैसे अपने नेस्ट को बनाती है, देखिए। इट मेक्स इट्स नेस्ट इन हाउसेज, ट्रीज और एनी अदर प्रोटेक्टेड प्लेस। स्पैरो मेक इट्स नेस्ट इन हाउसेज में बनाती है, ट्रीज में बनाती है और ऐसे प्रोटेक्टेड प्लेस पे बनाती है जहाँ उसको कोई छू ना सके। ओके, इट यूजेस ग्रास, लीव्स, स्ट्रॉ एंड कॉटन टू मेक इट्स नेस्ट। और वो अपने घोंसले को बनाने के लिए, वो अपने नेस्ट को बनाने के लिए ग्रास का यूज करती है, लीव्स का यूज़ करती है, स्ट्रॉ का यूज़ करती है एंड कॉटन के यूज करती है। ओके, पिजन्स आल्सो मेक सिमिलर नेस्ट एंड पिजन भी इसी तरीके का नेस्ट बनाता है। ओके, टेलर बर्ड, इट sews leaves with its beak to make its nest. Okay, it uses thread, wool and vegetable fibers to sew its nest. तो टेलर बर्ड क्या करती है, पत्तियों को सी कर यानी सीव करके अपने बीक से नेस्ट को बनाती है। ठीक है, जैसे ये देख रहे हो आप, टेलर बर्ड बना रही है अपने नेस्ट को। एंड वो इसके लिए क्या क्या यूज़ करती है, थ्रेड का यूज़ करती है, वूल का यूज़ करती है, वेजिटेबल फाइबर का यूज़ करती है अपने नेस्ट को सीव करने के लिए। ठीक है, सीव मीन्स सीने के लिए। ओके, चलिए वल्चर। वल्चर एंड ईगल्स मेक देयर नेस्ट ऑन हाई ट्रीज। वल्चर और ईगल्स कहाँ बनाते हैं अपने ट्रीज नेस्ट, वो हाई ट्रीज पे बनाते हैं। ठीक है, द नेस्ट लुक्स लाइक अ सैलो कप। ठीक है, और जो उनका नेस्ट होता है वो कैसा होता है, सैलो कप की तरह। ठीक है, इस ऐसे कप की तरह होता है, सैलो कप की तरह वो अपना नेस्ट बनाते हैं। दे यूज स्टिक्स एंड ट्विग्स टू मेक देयर नेस्ट। और वो क्या करते हैं, यूज करते हैं किसका, अपने नेस्ट को बनाने के लिए स्टिक्स का यूज करते हैं एंड ट्विग्स का यूज करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका वुड पैकर। द वुड पैकर यूजेज इट्स सिजल लाइक beak to make a big hole in a tree trunk. This hole is used as a nest. ठीक है, तो वुड पेकर क्या करता है, ट्रंक में होल कर देता है। देखिए यहाँ पे फिगर बना हुआ है, ट्रंक में इसने होल कर दिया है। ओके, और इसी होल का यूज़ एज ए नेस्ट वो करता है। ठीक है, दिस होल इज यूज एज ए नेस्ट। इट अलाइंस द होल विथ वुड चिप्स टू मेक द नेस्ट को जी। और ये क्या करता है, वुड चिप्स को उन होल्स में लाइन से अरेंज कर देता है। ठीक है, ताकि बच्चों को उन नेस्ट को कोजी बना सके, ठीक, आरामदायक बना सके। ठीक है, नेक्स्ट आपका है बीवर बर्ड्स। बीवर बर्ड इट यूजेस ग्रास एंड ट्विग्स एंड ties them into knots to make its nest। ठीक है, बीवर बर्ड क्या करती है, वो यूज़ करती है ग्रास एंड ट्विग्स टू मेक इट्स नेस्ट। अपने घोंसले को बनाने के लिए, मीन्स अपने नेस्ट को बनाने के लिए वो ग्रास एंड ट्विग्स का यूज़ करती है। ठीक है, और इनको वो टाई करती है। ठीक है, द नेस्ट इज स्ट्रॉन्ग, बिग एंड हैंग्स फ्रॉम द ब्रांच ऑफ अ ट्री।
और इनका नेस्ट क्या होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, बिग होता है और एक ब्रांच से हैंग करता है। ठीक है, मतलब ये अपनी नेस्ट को इससे बनाती हैं कि इनका जो नेस्ट है वो एक ब्रांच से हैंग करता रहे। ठीक है, मीन्स लटकता रहता है इनका जो नेस्ट होता है। द एंट्रेंस इज एट द लोअर एंड ऑफ द नेस्ट, और जो नेस्ट में एंट्रेंस होता है वो लोअर एंड पे होता है। आप देख रहे हो ये लोअर एंड है, ठीक है, और जो अपर एंड है वो ब्रांच से इंटैक्ट है, मीन्स उससे जुड़ा हुआ है ब्रांच से। ठीक है, और जो इंट्रेंस है वो लोअर एंड पे है। ओके, तो वो इस तरह से अपने नेस्ट को मेक करती है।